मैं ये करूंगा ही, मैं तो बताऊंगा ही। तेरे खोखलेपन को जाना, मुझे बदबू आ रही है ना। नील खड़ा हो रखा है, अंकिता ने उसके स्टूल पे लात मार दी। नील बोलता मैं बैठता हूँ, अब पता तो है नहीं स्टूल बैठ गया, तो वो बैठा फिर जमीन पे। मैं तो जिस दिन ऐसे ब्रश करते देखा ना, ऐसे कर रहा था। विक्की भाई मैंने कहा यही शुरू होगा ब्रो, बट उसमें ये एक ट्विस्ट यार कि बुरुस भी मुंह में था, वो एक्सपेक्ट नहीं करा था।